ओ हेलो दोस्तों, ये देखिए डंपर और इस जेसीबी से भरेंगे हम इसमें मिट्टी। तो जल्दी से चलो मिट्टी भरते हैं जेसीबी से। बहुत बढ़िया। ओ भर भी नहीं रही है ऐसे। ओ नो, यस देखो मिट्टी भर गई है और अब इसमें भरेंगे हम और इसको पूरा भरकर ले जाएंगे यहाँ से। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। जल्दी जल्दी इसको भर लेते हैं पूरा और फिर इसको यहाँ से ले जाएंगे। यस। और ये देखिए दोस्तों, हमारा डंपर पूरा भर चुका है मिट्टी से। चलो अब इसको लेकर चलते हैं। बहुत बढ़िया। ओ ये देखिए दोस्तों, एक इस चीज का पहिया है, इसको निकालते हैं। यहाँ पर एक क्या है, जल्दी से इसको। ओ ये तो पहिया है ट्रैक्टर का, ये रहा इधर। चलो जल्दी से इसको देखते हैं क्या हो रहा है इसमें। ओ ये तो देखो ऊपर से भी निकल रहा है इसकी बड्डी। चलो इसको जोड़ते हैं जल्दी से। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ये तो जोड़ दिया हमने इसका और अब ये पहिए ले। ओ इसका है साथ ये। चलो जल्दी से इसके पहिए जोड़ते हैं। देखो ये मांग रहा है, चलो इसको जोड़ कर दे देते हैं, इसकी मदद करते हैं। और बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, हमने इसको जोड़ दिया और अब इसको दे देते हैं। बहुत अच्छा चलता है ट्रैक्टर। चलो अब इसको दे देते हैं, फिर इसको लेकर चला जाएगा। लो पकड़ो, जाओ यहाँ जल्दी से। वाह देखो ले लिया इसने वो। और हम भी चलते हैं जल्दी से अपना डंपर लेकर। बहुत बढ़िया। ओह ये देखिए, यहाँ पर एक और गाड़ी है और हेलीकॉप्टर भी। इसकी तो पहिया भी निकल रहा है। चलो लगा कर देखते हैं। ओह नो, ये तो टूट रहा है, ये नहीं जुड़ेगा। ये तो देखो टूट रहा है। अब क्या करना होगा, कोई बात नहीं। चलो हम हेलीकॉप्टर को देखते हैं। हेलीकॉप्टर की पकड़ी नीचे, ये तो नीचे जमीन में खड़ी गड़ रही है। चलो इसको निकाल कर और हेलीकॉप्टर में लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने इसको लगा दिया है। और अब चलो इस हेलीकॉप्टर को भी गाड़ी के पास खड़ा कर देंगे जल्दी से। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हम इसको यहाँ पर खड़ा करेंगे जहाँ पर ये गाड़ी है और फिर अपना डंपर लेकर चलते हैं आगे। हो ये क्या है, यहाँ पर दो दो जेसीबी का टकरा एक्सीडेंट हो रहा है और दोनों के पहिए नहीं है आगे के। चलो इसको दे देते हैं ये। और एक और है यहाँ पर, ये इसको देते हैं छोटे वाले जेसीबी। चलो जाओ। और ये जो मिट्टी है इसको हम जल्दी से गड्ढे में गिरने के लिए आए हैं यहाँ पर। चलो जल्दी से इसको गिरेंगे। और ये देखिए दोस्तों, आ गए हम यहाँ पर। ओ ये क्या, गड्ढे में तो है दो दो ट्रैक्टर है और दोनों किस तरह से टकरा हो रहा है इनका। चलो सही है, बिल्कुल टूटने है बल्कि। चलो इनको निकाल कर इधर खड़ा कर देंगे और फिर ये जो डंपर में मिट्टी है इसको घेरते हैं दोस्तों। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो जल्दी से ये मिट्टी हम जैसे घेर देंगे इसमें। बहुत बढ़िया। अब ये देखो हम गड्ढे में मिट्टी घेर देंगे ताकि गड्ढा बंद हो जाए और जब भी यहाँ कोई गाड़ी आए तो आराम से निकल जाए और हम भी। चलो यहाँ पर हमने मिट्टी तो घेर दी दोस्तों। वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मिलते हैं अगली वीडियो में। वाह।